बावलकोट फार्म को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? ठीक हो? उम्मीद करता हूँ सब भाई दोस्त खैरियत से होंगे। मसले ये आपको जो है ना कक्की भेड़ दिखा रहा हूँ। दांतों में कितनी है? खीरी है, दूधी होने। दांतों में खीरी है, अभी 2 दांत होने वाली है। इसका नकोड़ा चेक करें आप, इसकी खूबसूरती देखें। और माशाल्लाह ये गब्बान मुंदरी है। जिस भी को ये लेने हमसे रब्ता कर सकते हो। इंशाल्लाह आज का दिन है और कल तक इंशाल्लाह हमारे पास मौजूद है। 12 तारीख पहला महीना 2019। ये मैं आपको तारीख वगैरह बता रहा हूँ। मैं मोहम्मद बिलावल बात कर रहा हूँ डेरा गाजी खान मंडी से। ये अपनी मुंदरी है माशाल्लाह, इनको देखें आप, चेक करें। गब्बान की गारंटी है, 4 महीने की गब्बान है ये। और माशाल्लाह अच्छी चीज़ है। 1 महीना ये देगी सोने में और अच्छी चीज़ है। अभी दांतों में खीरी है, 2 दांत होने वाली है। अच्छी चीज़ है, अच्छे मुंदरे से ये क्रॉस हुई है। और सबसे पहले हमारा जो सब्सक्राइब और लाइक करें। ये जिस भाई को भी चाहिए ना, ये 2500-500 की लगा देंगे आपको। माशाल्लाह अच्छी चीज़ है। कक्की मुंदरी है, इसको नहलाया नहीं है इसलिए आपको ये मैली लग रही है। इधर उधर गाँव का माल होता है अक्सर जो है ना, खेतों में इधर उधर खुला रहता है, इसलिए ये मैले हो जाते हैं। ये मंडी भी हमारी गांव में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब भाई दोस्त खैरियत से होंगे। माशाल्लाह से आपको ये बकरी अबलग दिखा रहा हूँ। नीचे राजनपुरी बकरा है और माशाल्लाह गुलाबी में। छोड़ दो बकरे को छोड़ दो। ये देखें इसको माशाल्लाह, थोड़ा भी चेक करें आप, खूबसूरती भी देखें। ये बकरी का माशाल्लाह चट्टा दूध, ये देखें, चेक करें आप। ये बच्चे माशाल्लाह राजनपुरी देती है बकरी अबलग में। ये देखिए माशाल्लाह 1.5 किलो मेरे ख्याल में दूध होगा इसका। 1.5 किलो नहीं, 1 किलो लगा लेते हैं, लेकिन हमारे अंदाजे में 1.5 किलो है। लेकिन हम आपको 1 किलो बता दें। अच्छी चीज़ है माशाल्लाह, खूबसूरत प्रिंट में है। दांतों में कितनी है बकरी? सबसे पहले हमारा चैनल सब्सक्राइब और लाइक और शेयर करें। धंधे की है बकरी? धंधे चिकी है, दूसरे सूबे में है माशाल्लाह। बहुत ही ज़बरदस्त बकरी है। ये देखिए आप सामने खड़ी हुए, दूसरे सूबे में है माशाल्लाह। इसके नीचे बच्चा बहुत खूबसूरत है, बहुत अच्छी बकरी है माशाल्लाह। ये देखिए माशाल्लाह गुलाबी बकरा, खूबसूरत लंबा बकरा है। चलो दिखा चलो। ये माशाल्लाह इनका मैं आपको रेट भी बता दूँ, बिल्कुल जायज़ निहायत रेट में है। और मेरे ख्याल में क्रॉस भी होगी बकरी। और ये 40,500 में क्या आपको मिलेगी फाइनल। अच्छी चीज़ है माशाल्लाह, खूबसूरत चीज़ है। जिस भाई को ये हमारी वीडियो पसंद है ज़रूर शेयर और लाइक करना। बहुत ही ज़बरदस्त बकरी है माशाल्लाह। बच्चा बहुत खूबसूरत है इसका, गुलाबी बच्चा है, राजनपुरी में खूबसूरत है। ये देखिए माशाल्लाह तोते की तरह इसका नाक है। बकरी का चड्डा भी ठीक है माशाल्लाह, अच्छी बकरी है। ये देखिए बकरी का नकोड़ा भी चेक करें आप, नकोड़ वाली बकरी है माशाल्लाह। ठीक। सबसे पहले हमारा चैनल सब्सक्राइब और लाइक करें। जिस भाई को ये चाहिए ज़रूर जो है ना, आपने स्क्रीनशॉट भेजना है तो फिर इंशाल्लाह हमें बता देना। 40,500 मैंने इसकी प्राइस बता दी है। जिस भाई को भी चाहिए आप हमसे रब्ता कर सकते हो।